नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पटजी ऑनलाइन। दोस्तों मैं शशांक और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ छींकने के बारे में कुछ अच्छी बात। चलिए बात करते हैं छींकने के बारे में। सब्सक्राइब करें पंडित जी ऑनलाइन चैनल को और घंटी बजाना ना भूलें नई वीडियोस देखने के लिए। दोस्तों, किसी काम की शुरुआत करने से पहले छींक का आना अशुभ माना जाता है और काम को रोक दिया जाता है। क्या आप भी छींक आने के बाद ऐसा करते हैं? अगर हाँ, तो आप अनजाने में किसी शुभ समय को गवा रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र में छींक का आना अशुभ नहीं, शुभ माना जाता है, बेशर्त छींक किस समय आ रही है। चलिए आज हम बात करेंगे उन शुभ समय के बारे में। दोस्तों, अधिकतर लोग नए कपड़े पहनते समय छींक आने पर मानते हैं कि इससे कपड़े जल्दी खराब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार छींक का आना खुशी की ओर संकेत करता है। इसका मतलब होता है कि जल्द ही आपको नए कपड़े मिलने वाले हैं। काम पर जाते समय किसी के छींकने पर मानते हैं कि काम पूरा नहीं होगा, जो एक गलतफहमी है, बल्कि इससे काम के पूरे होने की संभावना बढ़ जाती है। शुभ समय पर छींक आना जरूर अशुभ होता है, लेकिन उस समय एक साथ दो छींक आए तो समझ जाइए काम अच्छे से होता है। अधिकांश लोग का मानना है कि मरीज को दवा लेते समय छींक आना अशुभ होता है, बल्कि उस समय छींक आने से मरीज के जल्दी ठीक होने की संभावना बढ़ जाती है। खाना खाने के बाद छींक का आना स्वादिष्ट भोजन मिलने का संकेत है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और आपको हमारी वीडियो कितनी अच्छी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों सब्सक्राइब के बगल में एक घंटी है, उसको भी बजा दें, इसकी वजह से आपको हमारे हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिलता रहे। दोस्तों मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो आप हमारे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। ओके दोस्तों, मिलते हैं हमारी अगली नई वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।